और ये हमारी लाइफ की फर्स्ट कार है जो हमसे दूर जा रही है और हमें बहुत दुख हो रहा है। बाय बाय कार, फिर मिलेंगे। खींच गए अंकल तो, वही तो। अच्छा हुआ यहाँ से गए, थोड़ा वीडियो में आप लोगों के लिए ज़्यादा आ जाएगा। बाय बाय कार। और एक कार जैसे छोटी सी बात में भी नीति मैडम को देखो इमोशनल हो गए हैं वो थोड़ा। आपको गाड़ी खोकर, आपको अपनी गाड़ी खोके कैसा लग रहा है? खोया नहीं है, मैंने बेचा है उसको। मुझे पैसा मिला है और जो ले गया वो खुश हो जाए इसमें। और उनकी खुशी। Everyone, welcome to my YouTube channel. My name is Hiral and she is my sister Jinal. So आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये बहुत सारी एम्प्टी स्पेस है, ये अच्छी नहीं लग रही है। तो आज ये एम्प्टी स्पेस को फिलअप करने के लिए हम जा रहे हैं। आपके लिए सरप्राइज़ है, वैसे आपने हमारे डिस्क्रिप्शन में तो पढ़ ही लिया होगा। यस, हम लोग नई कार लेने जा रहे हैं। सो मैं ये फर्स्ट टाइम व्लॉग बना रही हूँ। तो मेरा ये व्लॉग कैसा रहा और आपको मज़ा आया, ये सब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। लेट्स गो फॉर बाय न्यू कार। रेडी? तो आरती की थाली भी हमारी रेडी है और हम लोग जा रहे हैं। कैसा लग रहा है आपको नई गाड़ी लेके? नई गाड़ी मुझे ऐसा लग रहा है कि पहले मैं एक्टिवा चलाती थी, अभी नेक्सॉन में मेरे को प्रमोशन मिला ड्राइवर का। बाकी किसी और को आता नहीं मेरे घर में गाड़ी, तो मैं ही चलाने वाली हूँ। मुझे आती है गाड़ी चलाना, ये ऐसे ही बोल रहे हैं। कोरोना तो ये है हमारी गाड़ी, देख सकते हैं आप। नहीं लोगों को क्यों लगा है आगे में?
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. अरे पगली, इससे गाड़ी नहीं खुलती। ગાડી લાંબી છે, ધ્યાન રાખજો, એટલી નાની જગ્યાએ ટર્ન નહીં લે। જજમેન્ટ હા, જજમેન્ટ આવું જોઈએ બરાબર। आप देख सकते हैं हम लोगों ने हमारी नई गाड़ी ले ली है और हम लोग जा रहे हैं लॉन्ग ड्राइव पे। यो आपको सेल्फी पढ़ने भाई। हेलो गाइस, सब लोग देख सकते हैं मेरे पीछे हमारी नई गाड़ी अभी घर पे आ गई है। और वहाँ पे तो इतनी ज़्यादा क्राउड था कि मैं वहाँ पे कुछ शूट ही नहीं कर पाई। थोड़ा बहुत शूट किया जो आपने अभी देखा ही होगा। सो ये है हमारी नेक्सॉन और ये व्लॉग थोड़ा बड़ा नहीं बनाया, मैंने छोटा ही बनाया है। एक तो ये व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा और मैंने कैसा बनाया है ये आप मुझे बताना। एंड और नेक्सॉन कार के रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे पूछना। वैसे तो इस कार रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस है ही ऑनलाइन कि कार में क्या क्या फैसिलिटी है एंड ऑल, लेकिन फिर भी आपको मतलब जो लोग परचेज़ करते हैं उन लोगों का जो रिव्यू होता है मतलब यूज़ करने के बाद वो थोड़ा अलग ही होता है। तो वैसे आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। वैसे तो मुझे ये कार बहुत ही अच्छी लगी और हमारा पर्पस तो एक तो हमें एक्सयूवी कार लेनी थी फर्स्ट, इसलिए हमने ये चूज़ की है। एंड नेक्स्ट हमारा यही पर्पस था कि हमें मेड इन इंडिया कार लेनी थी, इसलिए हमने टाटा कंपनी को प्रेफर किया और चूज़ की हमने टाटा कंपनी, क्योंकि हमें मेड ऑफ इंडिया कार लेनी थी। ओके, सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और आई होप कि वो व्लॉग इससे भी बड़ा हो और अच्छा हो और मुझे शूट करने का टाइम मिले। ओके बाय।